रामपुर गांव में भोलाराम नाम का एक सीधा सादा आदमी रहता था। उसके साथ उसका वफादार कुत्ता कालू भी रहता था। कालू सिर्फ एक पालतू जानवर नहीं, भोलाराम का सबसे करीब दोस्त था। हर दिन भोलाराम लकड़ी के खिलौने बनाता और उन्हें बेचने के लिए पास वाले गांव के बाजार जाता था। पर उस रास्ते में एक घना और डरावना जंगल पड़ता था। लोग कहते थे कि उस जंगल में चोर डाकू छुपकर राहगीरों को लूट लेते हैं। इसीलिए भोलाराम हमेशा कालू को साथ लेकर ही जाया करता था। और सच में कालू की वजह से चोर उससे दूरी ही रखते थे। एक दिन भोलाराम गांव के मुखिया से बात कर रहा था कि तभी उसने देखा उसकी बहन शर्ला और भांजा किशन उसकी तरफ आ रहे थे। भोलाराम तुरंत उनके पास गया और उन्हें अपने घर ले आया। अगले दिन भोलाराम खिलौने बेचने बाजार जाने लगा। उसने कालू को बुलाया, पर कालू कहीं नजर नहीं आया। तभी शर्ला बोली, भैया, कालू तो सुबह से किशन के साथ खेल रहा है। भोलाराम ने सोचा कि एक दिन अकेले चला जाऊं, क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन उसे क्या पता था कि आज का दिन उसके लिए कितना खतरनाक होने वाला है। जैसे ही वो जंगल के रास्ते पहुंचा, उसे कुछ अनजान आदमी मिले। वे उससे अजीब तरह के सवाल पूछ रहे थे। किधर जाते हो? क्या लेकर जा रहे हो? उनकी आंखों में कुछ ऐसा था जो भोलाराम को बेचैन कर रहा था। फिर भी वो बातों बातों में आगे बढ़ गया और आखिरकार बाजार पहुंच गया। उधर गांव में शर्ला बेचैन होने लगी। भोलाराम को लौटने में काफी देर हो चुकी थी। तभी उसे याद आया, भोलाराम ने कहा था कि अगर मैं देर कर दूं तो यह रुमाल कालू को देना, वो मुझे ढूंढ लेगा। शर्ला ने बिना देर किए रुमाल कालू को पकड़ा दिया। रात घिरने लगी थी, जंगल और सुनसान हो गया था। लेकिन कालू रुमाल की गंध सूंघते हुए तेजी से दौड़ पड़ा। कुछ देर बाद कालू उस जगह पहुंचा जहां भोलाराम मुसीबत में था। 3-4 लोग भोलाराम के आसपास खड़े थे और उससे पैसे छीन रहे थे। भोलाराम घबराया हुआ था और तभी कालू जोर से भौंका और एक चोर के पैर में अपने दांत गड़ा दिए। चोर दर्द से चीखा। बाकी लोग घबरा गए। उसी समय शर्ला गांव वालों के साथ वहां पहुंच गई। गांव वालों को देखकर चोर डर के मारे जंगल में भाग खड़े हुए। भोलाराम कांपते हाथों से कालू को गले लगा लिया। उसकी आंखें भर आईं। कालू, तू सिर्फ मेरा कुत्ता नहीं, तू मेरा सच्चा दोस्त है, उसने कहा। कालू की पूंछ खुशी से हिल रही थी, जैसे वो कह रहा हो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं।